गाइस जल्दी बुलडोजर बन जाएगा फर्स्ट इन वर्ल्ड। तो राम राम भाई सारे भैया ने। तो सबसे पहले रोहित भाई चले गए सुखचैन भाई के घर और वहां से निकाल लिया उनका 4x4 ट्रैक्टर। तो अपने घर में से भी फॉर्च्यूनर को बाहर निकाल दिया और सुखचैन भाई के ट्रैक्टर को कर दिया अंदर। तो अब जल्दी होने वाला है सबसे अलग काम। तो उसके लिए सुखचैन भाई के 4x4 ट्रैक्टर का फ्रंट टायर खोल दिया और सुमित भाई के ट्रैक्टर के 700 नंबर टायर और सुखचैन भाई के 4x4 ट्रैक्टर के फ्रंट टायर लगा दिया अपने न्यू होलैंड ट्रैक्टर के साइड में, क्योंकि अब जल्दी बुलडोजर के फ्रंट में 3-3 टायर और बैक में डबल 700 नंबर टायर इंस्टॉल करेंगे। और 10 टायर में ट्रैक्टर का लुक कैसा लगेगा वो कमेंट कर देना। तो स्पेसर बनाने के लिए मिस्त्री ने ले लिया था सभी रिम का साइज और फिर ठंडे के साथ किया थोड़ा सा रेस्ट। बाकी जल्दी अपने बुलडोजर को बना देगा फर्स्ट इन वर्ल्ड। तो उसे देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब